जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माशाल्लाह वेलकम बैक करते हैं आपको न्यू ब्लॉग के अंदर। माशाल्लाह ये पट्टी चेक करें, बड़े मुश्किल की पट्टी है माशाल्लाह से। मेरी बड़ी फेवरेट है माशाल्लाह, अल्लाह इसकी ज़िंदगी करे। और ये माशाल्लाह वो पीली पट्टी मादी मेरी जो आपको फर्स्ट व्लॉग में दिखाई दी, जिसको कुत्तों ने जो है ना बेचारी को काटा हुआ था। और ये इसी की पट्टी है माशाल्लाह से पीली की, मुश्किल के साथ, और अपने माँ की डिटो कापी बन रही है बिल्कुल।